नमस्कार दोस्तों, आज मैं वायरल फीवर जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉमन है और जैसे ही मौसम में बदलाव आता है वैसे ही वायरल फीवर की समस्या जो है वो देखने में आने लगती है। तो आज मैं इसी के विषय में कुछ जानकारी शेयर करूंगी, कौन से सिम्टम्स इसमें देखने में आएंगे और कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन आपकी इसमें हेल्प कर सकती हैं। तो मैं डॉक्टर पूनम वर्मा और मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, वायरल फीवर के लिए जो रिस्पॉन्सिबल वायरसेस हैं वो उनकी बहुत लंबी लिस्ट है, जिनमें कि मोस्टली जो वायरसेस रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो फ्लू वायरस है, डेंगू वायरस है। यही कॉमनली देखने में आते हैं और जिन इनके जो सिम्टम्स हैं वो भी कॉमन ही है, जो कि जिसमें हर तरह के वायरल फीवर में ठंड लगती है, स्वेटिंग होती है, इसके साथ ही साथ पूरे शरीर में दर्द होता है, बॉडी एक होता है, राइज ऑफ टेम्परेचर होता है जो कि 99 से 103 डिग्री फ़ारेनहाइट तक जाता है। किन्हीं वायरल इन्फेक्शंस में टेम्परेचर 103 फ़ारेनहाइट से भी ऊपर चला जाता है। इसके अलावा लॉस ऑफ एपेटाइट, वेट लॉस, डिहाइड्रेशन और किसी में मिचली जैसा आना या फिर उल्टी हो जाना या दस्त हो जाना, इस तरह की भी समस्याएं देखने में आती हैं। किन कारणों की वजह से वायरल इन्फेक्शन देखने में आता है, तो इसके जो कॉजेज हैं उनमें इनमें जो मेनली सोर्स ऑफ इन्फेक्शन होता है वो इनहेलेशन के थ्रू होता है। जैसे कि अगर आप किसी भी इन्फेक्टेड पर्सन के कांटेक्ट में आ जाते हैं जिसको कि वायरल इन्फेक्शन हुआ है और उसको खांसी आ रही है या छींकें आ रही हैं, तो जैसे हम खांसते या छींकते हैं तो छींकते समय या खांसते समय बहुत ही छोटी छोटी बूंदें बाहर निकलती हैं हमारे नाक से या हमारे मुंह से, और इन बूंदों के कांटेक्ट, इनको हम ड्रॉपलेट्स कहते हैं, इन ड्रॉपलेट्स के कांटेक्ट में हम जैसे ही आते हैं वैसे ही हमारे ये जो वायरस है वो हमारे शरीर के अंदर पहुंच जाता है और लगभग 2 से 3 दिन के अंदर ये मल्टीप्लाई होकर के और वायरसेस प्रोड्यूस करता है। और इन वायरसेस के मल्टीप्लिकेशन होने से हमारे शरीर में पहले तो सर दर्द होगा, पूरे शरीर में दर्द होगा, इसके अलावा सिर में दर्द होगा, बॉडी टेम्परेचर जो है वो रेज करने लगता है। दोस्तों, फीवर का होना एक बहुत ही हमारे शरीर का एक प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स है। जैसे ही बॉडी का जो टेम्परेचर है इन वायरस के इन्फेक्शन से बॉडी का टेम्परेचर जब बढ़ने लगता है तो इस सडन चेंज ऑफ टेम्परेचर से इन वायरसेस का जो मल्टीप्लिकेशन है वो कम होने लगता है, रुक जाता है। इसी वजह से हमारा जो बॉडी है वो एक प्रोटेक्टिव रिस्पॉन्स के रूप में बॉडी का टेम्परेचर बढ़ाता है इन वायरस इन्फेक्शन के दौरान। तो ये जो सिम्टम फीवर का आता है तो उससे हमें ये पता चलता है कि हमारे शरीर में कोई इन्फेक्शन है। तो एक सोर्स ऑफ इन्फेक्शन हो गया इनहेलेशन, मतलब हमने कोई चीज इनहेल कर दी नाक के थ्रू या मुंह के थ्रू चला गया। इसके दूसरा सोर्स ऑफ इन्फेक्शन हो सकता है इंजेक्शन, मतलब कि कोई भी इन्फेक्टेड आपने खाना खा लिया या फिर पानी पी लिया, तो एक दूसरा सोर्स जो है वो ये इंजेक्शन हो सकता है। इन खाने और पीने के थ्रू हमारे शरीर में ये वायरस प्रवेश कर सकते हैं। नेक्स्ट जो इसका सोर्स ऑफ इन्फेक्शन हो सकता है वो है इंसेक्ट बाइट, जो कि हमें मलेरिया और डेंगू के केसेस में देखने को मिलता है। इनके जो इंसेक्ट हैं खासकर कि मॉस्किटो, वो हमें बाइट करते हैं और इसके थ्रू ये वायरस हमारे शरीर के अंदर पहुंचते हैं। तो ये इसके कुछ कॉजेज हो गए। अब सिम्टम्स जो कि हमने पहले देख लिया है, अब हम देख लेते हैं मैनेजमेंट। अभी इस तरह का वायरल इन्फेक्शन ना हो इसके लिए होम्योपैथी में इसका भी बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है। तो इसके लिए आपको प्रिवेंटिव के रूप में इन्फ्लुएंजिनम लेना चाहिए। इन्फ्लुएंजिनम को 200 पोटेंसी में लेना चाहिए। वायरल इन्फेक्शन के लिए को प्रिवेंट करने में ये मेडिसिन बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होती है। इन्फ्लुएंजिनम 200 की आप 2 बूंदे एक बार लें और हफ्ते में केवल 1 दिन लेना है, और हफ्ते में आप इसको सुबह लें और शाम को लें, 2 डोजेज लें और नेक्स्ट वीक फिर से इसी तरह से रिपीट करें जब तक कि ये वायरल वाला जो सीजन चल रहा है तब तक इसकी आप 2 बूंदे सुबह 2 बूंदे शाम को ले सकते हैं और हफ्ते में इसको रिपीट करें। तो इससे आपकी जो इम्यूनिटी है वो बढ़ जाएगी, वायरस के प्रति कोई भी वायरल इन्फेक्शन नहीं होगा, सर्दी खांसी जुकाम और फीवर से आप बचे रहेंगे। तो इन्फ्लुएंजिनम 200 ये प्रिवेंटिव के रूप में आप ले सकते हैं। और नेक्स्ट मेडिसिन जो मैं बताने जा रही हूँ वो ट्रीटमेंट के लिए है,
कि अगर आपको ये कोल्ड कफ और फीवर हो जाता है, वायरल फीवर हो जाता है, उसके सिम्टम्स आपके शरीर में आने लगते हैं, तो इस कंडीशन में हम कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन लें। तो इसके लिए आपको मैं कुछ कॉम्बिनेशन बता रही हूँ, क्योंकि बहुत सी इसमें होम्योपैथिक मेडिसिन हैं और उन सभी के सिम्टम्स जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा मिलते जुलते हैं, यूनिक फीचर है। लेकिन इस फीवर के केस में, वायरल फीवर के केस में खास करके, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा दुखदायी कंडीशन होती है और सिम्टम्स आपस में मिले जुले रहते हैं, तो इसलिए इस कंडीशन में मैं एक कॉम्बिनेशन बता रही हूँ। और इसमें आपको कौन कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन ले आनी है घर पे, वो आप नोट कर लें। तो पहली होम्योपैथिक मेडिसिन इसमें आती है एकोनाइट। एकोनाइट जो है, जैसे ही फीवर के सिम्टम शुरू होते हैं और इसमें शरीर में दर्द हो रहा है या बेचैनी जैसी बढ़ गई है और सर में दर्द हो रहा है, तो इन सभी सिम्टम्स के लिए एकोनिटम 30 बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल मेडिसिन होती है। तो एकोनाइट 30 को आप एक गोलियों से भरी हुई डिबिया ले आए और उसमें एकोनाइट 30 की वो 5 से 6 बूंदे डाल दें। नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि आपको इसमें डालनी है वो है रेस्टॉक्स। रेस्टॉक्स को 30 पोटेंसी में लाएं और 30 पोटेंसी में इसकी 30 पोटेंसी में लगभग 5 से 6 बूंदे जैसे एकोनाइट की आपने डालनी है, उसी डिबिया में डालनी है। नेक्स्ट मेडिसिन है यूपेटोरियम पर्फ, जो कि शरीर में दर्द के लिए, क्योंकि फीवर में पूरे मसल्स में दर्द होता है, शरीर की जितनी मसल्स है उनमें दर्द होता है, ज्वाइंट्स में दर्द होता है, इसके साथ ही साथ सर में बहुत ज्यादा दर्द होता है। तो इन सभी कंडीशन के लिए यूपेटोरियम पर्फ बहुत ही हेल्पफुल मेडिसिन है। तो आपको यूपेटोरियम पर्फ को 30 पोटेंसी में डालना है। इसकी 5 से 6 बूंदे एक ही डिबिया में डालनी है, जैसे जिसमें कि आपने एकोनाइट और रेस्टॉक्स 30 डाली हुई है, उसी में आपको यूपेटोरियम पर्फ की भी 30 पोटेंसी में डालनी है। नेक्स्ट मेडिसिन है जेलसीमियम। जेलसीमियम चूंकि फीवर में डलनेस बहुत ज्यादा हो जाती है, नींद बहुत ज्यादा आती है, सर दर्द बहुत ज्यादा होता है, सर में बहुत भारी भारीपन होता है, तो इन सभी कंडीशंस के लिए जेलसीमियम बहुत ही हेल्पफुल मेडिसिन है। जेलसीमियम को 30 पोटेंसी में आप लें और इसको भी उसी डिबिया में डालें जिसमें कि आपने एकोनाइट, रेस्टॉक्स और ये यूपेटोरियम पर्फ को डाला है, उसी में आपको जेलसीमियम 30 को भी डालनी है। इन चारों मेडिसिन को आपको एक ही डिबिया में लगभग 5 से 6 बूंदे डालनी है और इस डिबिया में से लगभग आप 5 गोलियां ले लें एक टाइम में और आधे आधे घंटे के अंतर पे, जैसे आपके जिस समय आपका फीवर है उस समय आपको लगभग आधे आधे घंटे के अंतर पर इसमें से 5-5 गोलियां लेनी है और इसी तरह से रिपीट करते जाना है जब तक कि फीवर उतर नहीं जाता है। और जैसे ही फीवर उतर जाता है उसके बाद आप इसकी 5 गोलियां दिन में 3 बार लें और लगभग 3 से 4 दिन तक लेते हैं तो आपकी समस्या जो है वो हमेशा के लिए समाप्त हो जाती है। इसके अलावा इन ग्लोब्यूल्स के अलावा आपको मदर टिंचर लेना है। मदर टिंचर आपको 3 ले आने हैं घर पे, चिरैता का मदर टिंचर और ऑस्मियम सैंटम का मदर टिंचर और बैप्टीसिया का मदर टिंचर। ये तीनों ही मदर टिंचर फीवर के लिए बहुत ही हेल्पफुल हैं। इन सभी में बॉडी एक और साथ ही साथ राइज ऑफ टेम्परेचर और सर में दर्द, ये सारे के सारे सिम्टम्स हैं। तो इन सभी सिम्टम्स के लिए ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इन तीनों मदर टिंचर का, जैसा कि मैंने बताया अभी, ऑस्मियम सैंटम का मदर टिंचर और चिरैता का मदर टिंचर और बैप्टीसिया का मदर टिंचर, इन तीनों मदर टिंचर की 30-30 ml आप 100 ml की बॉटल में डाल लें और तीनों को अच्छे से मिक्स कर लें। और उसके बाद इस मदर टिंचर से आपको लगभग 10 से 15 बूंदे आधे कप पानी में मिला करके दिन में 3 बार लेना है। तो इसी तरह से आप लगभग 3 से 4 दिन तक लेते हैं तो आपकी समस्याओं में आपको काफी आराम मिलता है। तो ये हुई फीवर के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन। इसके अलावा मदर टिंचर जो कि फीवर के सिम्टम्स को डील करने में बहुत ही हेल्पफुल है। तो आशा करती हूँ कि ये आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे जरूर लाइक करें, जरूर शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में दूसरे नए टॉपिक के साथ मैं फिर मिलूंगी, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।